और कुत्ते वाली पिक्चर जो मैंने किया, कुत्ता ही डॉगी मेरा, बताओ। पर दादा वो कुत्ता आपका था? नहीं, जेम्स करके था। एयर कंडीशन गाड़ी शॉट दिया, एयर कंडीशन गाड़ी पैकअप हुआ, एयर कंडीशन होटल, मसाज सब उसका, शैम्पू सब उसका, हर रोज का जो ट्रीटमेंट था बाबा, जैसा होना चाहिए। बिल्कुल उन लोग को जिस तरह से प्यार करना चाहिए, डॉगीज को, बिल्ली को, जानवरों को, भाई चिड़ियों को, पक्षियों को, सब में जान है। जहां दिखा वहां प्यार दे, बाट खाना दे, फिर मार ऐसे। और दिखता नहीं, आज तक इसके ऊपर है ना, यहां से हाथ हटे नहीं तो कैसा देखेगा भाई, ऐसे हो गए कड़वे ऐसे।